करने जा रहे हैं सैमसंग का रेफ्रिजरेटर। ये सैमसंग का 3 स्टार 253 लीटर का टॉप माउंट डबल डोर रेफ्रिजरेटर है और ये 2020 का लेटेस्ट मॉडल है। जिस फैमिली में 3 से 5 मेंबर हो उसी फैमिली के लिए ये रेफ्रिजरेटर सूटेबल है। इसमें डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है जो कि आपका पैसा बचाता है। पूछो कैसे? ये ऑटोमेटिकली ऑन ऑफ होता रहता है और आपके सेट किए हुए टेम्परेचर को फ्रीज के अंदर मेंटेन करके रखता है। इसमें स्टेबलाइजर की जरूरत नहीं है। इसमें जो सबसे यूनिक फीचर दिया हुआ है वो है इसका फ्रीजर। चलिए देखते हैं। इसमें दिया हुआ है एक कूल पैक, ये देखिए के अंदर सिंथेटिक आइस पैक है जो कि पावर कट होने के बाद भी टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है। इसमें मूवेबल आइस ट्रे दिया हुआ है, दिखाऊं? ये देखिए इसमें आइस है, ये ट्रे है। अब इसको ट्विस्ट करने से सारे आइस नीचे गिर जाएगा, हमको पुश करने नहीं पड़ेगा। ये साइड में दो एडिशनल ट्रेस भी दिया हुआ है, ये थोड़ा सा बड़ा, ये थोड़ा सा छोटा। ये फ्रॉस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर है। इसमें फ्रॉस्ट फॉर्मेशन नहीं होता। इसमें रेफ्रिजरेटर और फ्रीजर का रेगुलेटर दिया हुआ है। आप अपने अकॉर्डिंग इसको ज्यादा कम कर सकते हो। पर इस यूनिट में एक डिमेरिट है कि इसके अंदर लाइट नहीं दिया हुआ है। अब आते हैं नीचे के यूनिट की तरफ जिसमें हमारे स्टोरेज है। सबसे पहले इसमें फ्रिज रूम दिया हुआ है जिसमें आप सब पत्ता वाला आइटम रख सकते हो, जैसे कि पुदीना हुआ, धनिया पत्ता हुआ, वही सब। और ये मूवेबल भी है, इससे आप ऐसे निकाल के सामान रख सकते हो, फिर आप इसको स्टोर कर सकते हो। ये है कूल वाला जो कि एक कूल पैक की तरह काम करता है। जब पावर कट होता है तो ये खाना को ठंडा रखने में हेल्प करता है। ये इजी स्लाइड है, ये थोड़ा बिग साइज में है। इसमें बड़ा बड़ा बर्तन भी रख सकते हो। ये देखिए ये भी मूवेबल है। इसमें एक डिओड्राइजिंग फिल्टर भी दिया हुआ है। ये देखिए फ्रिज के अंदर खाने के ऑर्डर्स को ये एलिमिनेट करता रहता है। अगर आपको यहाँ पे कुछ बड़ा बर्तन रखना हो तो आप इसको रिमूव कर सकते हो या फिर आप चाहे तो इसको ऐसे लगा सकते हो। इसमें सारे ट्रेज रिमूवेबल है। और लास्ट में ये है बिग बॉक्स। बिग बॉक्स ये है मॉइस्चर फ्रेश जोन। हम इसके अंदर जो सब्जी वगैरह रखते हैं वो उसके अंदर ये फिल्टर मॉइस्चर को जाने नहीं देता है। अब बात करते हैं इसके साइड डोर की। इसमें भी सारे ट्रेज रिमूवेबल है और इसमें एक का ट्रे दिया है। यहाँ पे आप टॉल बोतल रख सकते हो, बड़ा बड़ा सामान जो उसको रख सकते हो, और यहाँ पे छोटा सा दिया है। ये सब प्लास्टिक का है और ये तीनों टेम्पर्ड ग्लास का बना हुआ है। इसका आगे में टेम्परेचर रेगुलेटर दिया हुआ है। बेस सेटिंग के लिए 5 डिग्री सेल्सियस में करके रखें। अगर आपको जल्दी ठंडा करना हो तो 2 डिग्री में, अगर तुरंत ठंडा रखना हो तो फिर पावर कूल, फिर इसको रख देने से फटाक से हो जाएगा। फिर आप अपना सामान निकाल के इसको ऑफ कर सकते हो। मार्केट में 25 से 26 हज़ार में मिलता है, पर ऑनलाइन खरीदने से 23,500 का रहता है और बैंक ऑफर हो तो एडिशनल डिस्काउंट के साथ 21 से 22,000 का पड़ता है। और कोई क्वेरीज हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। लव यू।